नमस्कार दोस्तों दरेवस क्यालरी में आप सब का स्वागत है होली पर दस पंक्तियां होली फागुन मास की पुर्णिमा को मनाया जाने वाला प्राचीनतम हिंदू तेवार है यह भारत और नेपाल का मुख्य तेवार है जिसे अपूरे विश्व में हर्श और उल्लास के साथ मनाया जाता है रंगो का यह पर्व दो दिन पहले दिन होली का दहन का पर्व मनाया जाता है जिसमें लोग रकडी गास और गोबर के धेर को इकटा कर होली का बनाते हैं और उसकी विदिवत पूजन कर घर में बने पकवानों और उपची फसलों से जैसे गेहू चना का भोग लगाते हैं संद्याकाल शुम मूरत में होली का दहन कर उसकी परिक्रमा करते हैं होली का का अगला दिन धूरी वंदन कहलाता है इस दिन होली खेली जाती है रंग, अबीर, गुलाल लगाते है बच्चे भी गुबबारों वर पिछकारी से अपने मित्रों के साथ होली का आनन्द उठाते है सारा समाज होली के रंग में रंग कर एक साह बन जाता है रंग खेलने के बाद देर दो पहर तक लोग नहा कर तयार होते हैं और शाम को नए वस्तर पहन कर सबसे मिलने जाते हैं प्रिति भोज तथ गाने बजाने के कारेक्रमों का भी आयोजन किया जाता है होली का ये देवहार बगवान विश्णू और उनके भक्त प्रलाद के सम्मान में मनाया जाता है पौराणी कथा के अनुसार दानवराज हिरनकशपू स्वयम को ईश्वर मानता था और भगवान विश्णू का विरोधी था लेकिन उसका पुत्र प्रलाद भगवान विश्णू का उपासक था इससे क्रोधित होकर हिरनकशपू ने अपनी बेहन होली का जिसे ये वर्दान प्राप था कि वे अगनी में नहीं जलेगी को आग्या दी कि वे प्रलाद को लेकर अगनी में प्रवेश कर जाए जिससे अगनी में जल कर प्रलाद की मृत्य हो जाएगी परन्तु बगवान विश्नु के आशिरवात से प्रालाद बच गया और होली का जल कर राख हो गई ये तेवहार बगवान की असीम शक्ती का प्रमान तथा बुराई पर अच्छाई की जीत का ग्यान कराती है होली के अफसर पर गरों में मिठाईया, गुजिया, मठ्री, ठंडाई, आदि विबिन विंजन बनाए और खाये जाते हैं इस दिन लोग अपनी इर्श्या, द्वेश की भावना को भुडा कर प्रेम पूर्वक गले मिलते हैं और एक दूसरे को रंग लगाते हैं ये रंगी इंतेवार पाईचारे और सदभाव का प्रतीक है धन्यवाद